अगर आप भी जुखाम खांसी से परेशान हैं तो बेसन से बनी हुई चीज़ें खाइए, जैसे बेसन की रोटी, ढोकला, चिल्ला, चना। बेसन की तासीर गर्म होती है और ठंडी चीज़ों का परहेज करें, जैसे दही, लस्सी और फ्रिज का ठंडा पानी। आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।